जय हिंद दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं कफ ड्रिल सिरप के बारे में। तो इसका कम्बिनेशन जान लेते हैं। डाइफेनहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड एंड सोडियम साइट्रेट सिरप 100 ml का सिरप है। इंटास कंपनी का है। 116 रुपये इसकी MRP है। इसका इस्तेमाल हम लोग सूखी खांसी में करते हैं। सर्दी हो, जुकाम हो, गले में खराश हो, थ्रोट इन्फेक्शन हो, ऐसा कुछ भी है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दिन में 3 बार भी करते हैं लोग, 2 बार भी करते हैं। आपकी समस्या के अनुसार आप इसका इस्तेमाल करें। गुनगुने पानी के साथ अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो ज़्यादा बेहतर काम करेगा। किसी प्रकार का कोई नुकसान नहीं है। अगर किसी को कोई प्रकार की दिक्कत होती है, एलर्जी होती है, काम नहीं करता है, तो अपने नज़दीकी डॉक्टर संपर्क जरूर करें। धन्यवाद।